कफ सिरप खाई मध्य प्रदेश और राजस्थान 7 जन पिला असुस्थ होती 7 जन पिला मृत्युवरण कर सूचना रही। राजस्थान शिकार जड़े 5 वर्षर बालकर मृत्यु घटी। सेपटे मध्यप्रदेश छिंदवाड़ा रे गत गोटे मास समान कफ सिरप खाई 6 जन पिलांकर जीवन जाई साराणी। फल डेक्सट्रो मेथ्रोफान हाइड्रोब्रोमाइड सिरप को नहीं एवं सन्देह बढ़ी। उभय राजस्थान और मध्यप्रदेश सरकार सैंपल पठाई जातीय रोग नियंत्रण संस्था एनसीडीसी सैंपल ग्रहण कर संग्रह कर सहित संपृक्त सिरपर व्यवहार पर दुई राज्य कटकणा लगाई। कफ सिरप खाई मध्यप्रदेश और राजस्थान में 7 जन पिला मृत्युवरण कर। राजस्थान शिकार जड़े 5 वर्षर बालकर मृत्यु होती। सेपटे मध्यप्रदेश 6 जन पिला मृत्युवरण कर। कफ सिरप खाई मध्य प्रदेश और राजस्थान 7 जन पिला असुस्थ होती 7 जन पिला मृत्युवरण कर सूचना रही। राजस्थान शिकार जड़े 5 वर्षर बालकर मृत्यु घटी। सेपटे मध्यप्रदेश छिंदवाड़ा रे गत गोटे मास समान कफ सिरप खाई 6 जन पिलांकर जीवन जाई साराणी। फल डेक्सट्रो मेथ्रोफान हाइड्रोब्रोमाइड सिरप को नहीं एवं सन्देह बढ़ी। उभय राजस्थान और मध्यप्रदेश सरकार सैंपल पठाई जातीय रोग नियंत्रण संस्था एनसीडीसी सैंपल ग्रहण कर संग्रह कर सहित संपृक्त सिरपर व्यवहार पर दुई राज्य कटकणा लगाई। कफ सिरप खाई मध्यप्रदेश और राजस्थान में 7 जन पिला मृत्युवरण कर। राजस्थान शिकार जड़े 5 वर्षर बालकर मृत्यु होती। सेपटे मध्यप्रदेश 6 जन पिला मृत्युवरण कर।